तेरे लवर का फ्लावर। अब मैं ना इसको तेरी तरफ फेंकता हूँ, फिर तुम इसको कैच करना, फिर तुम इसको सूंघना, ठीक है? फिर तुम मेरी तरफ फेंकना, फिर मैं इसको कैच करूंगा, फिर मैं इसको वंस मोर सूंघूंगा, ठीक है? मैं फेंकता हूँ। എനിക്ക് റോസപ്പൂ ഇല്ലേ ഒത്തിരി ഇഷ്ടാണ് എത്ര നല്ല മണാണല്ലേ क्या बोल रही है? हाँ फेंकता हूँ ना, थोड़ा कंट्रोल करो, फेंक रहा हूँ मैं, ठीक है? ये पकड़ो। അതാ അതാ നിന്റെ അച്ഛൻ അവിടെ എത്തിയിട്ടുണ്ട് നിന്റെ അച്ഛൻ അച്ഛൻ क्या बाबूजी आ रहे हैं? हाँ അവിടെ നോക്ക് നോക്ക് क्या मेमू, क्यों टेंशन टाइट कर रही हो मेरी? मैं तुम्हें फूल दे रहा हूँ, तुम मुझे फूल बना रही हो। സോറി ഡാ പെണക്കാ लगता है सॉरी बोल रही है। मेंशन नॉट। ले पकड़ा। ओह माय गॉड अच्छा है ना? फेंको ना, मैं भी सूंघता हूँ, फिर मैं फेंकता हूँ। फेंको। छुपा क्या रही हो? फेंको ना। क्या? അച്ഛൻ അച്ഛൻ अच्छा, फिर से बेवकूफ बना रही है मुझे। അച്ഛൻ നിന്റെ അച്ഛൻ अरे फेंको ना, तुम सूंघो, मैं सूंघता हूँ, मैं सूंघू, तुम सूंघो, जल्दी फेंको ना। നിന്റെ അച്ഛൻ ഞാൻ പോകാൻ നീ എടുത്തോ है तो गुलाब का फूल, पर खुशबू इडली सांभर के जैसी आ रही है। हाँ। बाबूजी, आप यहाँ कैसे? आप यहाँ कैसे मतलब? अबे हम पड़ोसी की छत पे टहल रहे हैं, अपनी छत पे टहल रहे हैं। आप यहाँ कैसे? बाबूजी एक मिनट पर तो ये फेंक फेंक का सिग्नल किसे दे रहा था? फेक का सिग्नल? वो भैया सामने वाली आंटी है ना, वो अपनी बालकनी से कूड़ा कचड़ा पचड़ा पता नहीं क्या क्या फेंक रही थी। बाबूजी उनको समझाते समझाते ना मेरी टेंशन टाइट हो गई। मैंने कहा आंटी मत फेंक मत फेंक, लेकिन आप लोगों ने फेंक फेंक सुना, वो मत मत सुना नहीं ना, इसलिए। पता नहीं आंटी फेंक रही थी या ये फेंक रहा है। चल नीचे जाके शंडिंग कर, चल मुझे बाबूजी से इंपॉर्टेंट बात करनी है। ये ले जा इडली सांभर। बाबूजी मैं क्या कह रहा था, हाँ। ये जो एजेंट होते ना वो चेक बैक से काम नहीं करते। घोटक, नियम और कानून कोई चीज होती है नहीं होती है? हाँ देखो इस मामले में मैं किसी की नहीं सुनूंगा, मेरे कान बंद है। बाबूजी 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 आप मेरी बात सुनिए। अगर हमने मन्नू को पैसे नहीं दिए ना तो गधा प्रसाद के सपनों की गाड़ी में ब्रेक लग जाएगी और वो इसी स्टेशन पर खड़ी रहेगी। बाबूजी उसके सपने को तोड़ने से बेहतर है कि आप अपने नियम को तोड़ दें, प्लीज बाबूजी। मम्मी हमारा पासपोर्ट बन गया है, हम दुबई जा रहे हैं। नई रेलगाड़ी से नहीं जाएंगे, हवाई जहाज से जाएंगे। ठीक है बेटा, तुम लोगों को जो सही लगे वो करो, मैं गधा प्रसाद को दुखी नहीं देख सकता। थैंक यू बाबूजी, थैंक यू। मैं अभी जाके मनु से बात करता हूँ। हाँ 3,99,900, 4 लाख। फुल स्टॉप। 10 बार गिन लिए भैया। कोई नई बात नहीं है गोमुख, और एक बार गिन ले। टीचर को काउंटिंग की प्रैक्टिस करते रहना चाहिए। 4 लाख तक की काउंटिंग? एक्सक्लेमेशन मार्क। गोमुख 4 लाख कम नहीं होते, गिन लेना और एक बार।
क्या बात है, तैयारियां शेरें चल रही हैं। भाई मन्नू, हम गाड़ी को यहाँ तक तो ले आए हैं, लेकिन अगले स्टेशन पर पहुंचाने की जिम्मेदारी तुम्हारी। तुम्हारा वो एजेंट भरोसेमंद है ना? भाभी, भरोसे पे तो दुनिया चलती है। अब देखे ना, आपको मुझ पे भरोसा है, मुझे अपने एजेंट पे, और एजेंट को अपने काम पे भरोसा है। हाँ। भैया जूस। मनु भैया। ओह माय गॉड, इंग्लिश बोलना भी सीख गया बेटे। पैकिंग शैकिंग शुरू कर दे परदेसी बाबू। अच्छा, अब जल्दी से पैसे दो, एजेंट वेट कर रहा होगा। हाँ हाँ, भैया ये लो 4 लाख कैश। पूरे है ना? 10 बार गिन चुका हूँ। टॉट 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 टॉट। अरे मजाक कर रहा हूँ। 15 दिन बाद यानी कि 20 तारीख को मैं खुद वीजा लेकर आऊंगा। ओके माय डियर फ्रेंड कदम प्रसाद। ओके मन्नू भैया, आप 20 तारीख को कितने बजे आओगे? अपनी सूरज चढ़ते ही आ जाना, हम इंतजार करेंगे। ओके बाय। गौमुख भैया, 20 तारीख आने में कितने घंटे बाकी हैं? फिर से काउंटिंग। टॉट टॉट टॉट। घोटक भैया, 20 तारीख आने में। भाभी, हे भगवान, हमको लगता है 20 तारीख 15 मिनट में आने वाली है, इसलिए ये लोग चले गए। अब क्या डाल के लाया इसमें? आप ही ने तो पिछली बार कहा था कि हल्दी के दूध में प्याज और टमाटर का तड़का मार के ले आ, तो ले आया। पकड़। इसका क्या करें? तू नहीं, तेरे जाने के बाद ऐसा दूध कौन पिलाएगा मुझे? ला, मैं पी लेता हूँ। बाबूजी, हम ना मयूरी भाभी और कोयल भाभी को सारे काम समझा कर जाएंगे, ताकि आप लोगों को कोई तकलीफ ना हो और हमारी कमी भी महसूस ना हो। अबे गधा प्रसाद, तू तो बहुत समझदार हो गया है। बाबूजी देखा, अभी हम दुबई पहुंचे भी नहीं हैं और समझदार हो गए। मन्नू भैया सही कहता है, जो बड़े वाले देशों में काम करते हैं वो समझदार होते हैं। ये बात तो तू सही कह रहा है। इस तरह बार बार प्लेटफॉर्म पे झांकने से गाड़ी जल्दी नहीं आने वाली। जल्दी की तो बात है बेटा। मनु ने 9 बजे सुबह आने को कहा था, दोपहर के 2 बज चुके हैं बेटा। बाबूजी, आप चिंता मत कीजिए। फुल स्टॉप। मनु आ जाएगा। डॉट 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 डॉट। घोटक। हाँ बाबूजी। घोटक बेटा, तू जरा जाके उसके घर देख के आना। हाँ बाबूजी। भैया फुल स्टॉप।
मैं भी आपके साथ चलता हूँ। हाँ चल चल चल, कोई नई बात नहीं है। बाबूजी आ जाएगा, फिक्र मत कर। बाबूजी, अब तो 3 बजने आ गए, ये लोग अब तक नहीं आए। कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं है? बात तो तू सही कह रही है बेटा। कोई गड़बड़ नहीं होगी। शुभ शुभ बोलिए दीदी, शुभ शुभ बोलिए। हेलो बाबूजी, ये तो हमारी मम्मी का फोन है। तो मैं क्या कह रहा था? हेलो मम्मी, हाँ अभी बहुत टेंशन है, हम बाद में बात करेंगे। इसी नंबर पर करना और किस नंबर पे? हाँ कपी, कपी, कहाँ मर गया था? मेमना पे। हाँ? मेरा मतलब है बाबूजी, मैं छत से ये देख रहा था कि वो मनु अभी तक आया या नहीं। 100 बार फोन कर चुका हूं बाबूजी, लेकिन फोन तो स्विच ऑफ जा रहा है। टेंशन बहुत टाइट है बाबूजी। बाबूजी, टेंशन मत लीजिए, ये और जेजी मनु के घर ही तो गए हैं ना। बाबूजी, कोमा। बाबूजी, फुल स्टॉप। उसका मतलब? बाबूजी मनु कल से लापता है। लापता है मतलब? बेटा सब ठीक है ना? कुछ भी ठीक नहीं है बाबूजी। मन्नू कल रात को ही घर छोड़ के भाग गया। जिनके यहाँ नौकरी करता था उनके पैसे और जेवर लेकर। कहाँ गया, क्यों गया, किसी को कुछ पता नहीं है बाबूजी। बाबूजी, मनु हमारे पैसे लेके भी भाग गया। डॉट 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 डॉट। क्या? मनु, मनु भाग गया? सारे पैसे लेके? वो ऐसे कैसे बिना बताए जा सकता है? हाँ, तो क्या हमें बता के जाता कि वो भाग रहा है? कुछ भी सवाल करती हो। बाबूजी, क्या मनु भैया आप कभी नहीं आएगा? मनु हम नहीं आएगा। बेचारा गधा प्रसाद। जब किसी का दिल टूटता है तो बहुत दर्द होता है। हाँ बाबूजी, कॉमा। जब किसी का सपना चकनाचूर हो जाए तो वो फिर आंखें बंद करने से भी डरता है। डॉट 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 डॉट। बात तो तेरी सही है बेटा, लेकिन एक बात मेरी भी सही है। गधे को भगवान ने जितनी कम अकल दी है, उतनी ही ज्यादा सहने की शक्ति भी दी है। हाँ, देख लेना, वो इस बात को अपने दिल पे नहीं लेगा। वो अपने आप को संभाल लेगा बेटा, अपने आप को संभाल लेगा वो। बाबूजी, गधा, बाबूजी, गधा प्रसाद कहाँ है तू? हम जा रहे हैं। गधा प्रसाद, अबे तू वहां क्या कर रहा है? हम जा रहे हैं बाबूजी, अबे कहाँ जाएगा गधे? भगवान जी के पास। वहाँ जाने के लिए किसी एजेंट की जरूरत नहीं पड़ती है बाबूजी। बस सीधा नीचे कूदो और डायरेक्ट ऊपर जाओ। गधा प्रसाद, मैं तुझे बता रहा हूँ, तू नीचे आ जा, सीधे से नीचे आ जा, वरना इतना मारूंगा, इतना मारूंगा, इतना मारूंगा कि बस बाबूजी 1 मिनट, आप इतना मारेंगे तो ये ऐसे ही मर जाएगा। आप यहीं रुकिए, मैं अभी कान खींच के लेके आता हूँ इसे नीचे। खबरदार, कोई ऊपर आया तो हम अभी नीचे कूद जाएंगे। अबे गधे,
गधा प्रसाद ऐसे नहीं करते, नीचे आओ, आओ नीचे। ऐसा मत कर गधा प्रसाद, नीचे आ जाओ प्लीज। गधा प्रसाद देखो, सुसाइड करना अच्छी बात नहीं होती है, फुल स्टॉप। नीचे आ जा बेटा, नीचे। कपी, तू चुपचाप ऊपर जा, जा। गधा प्रसाद, अबे समझा कर गधे, समझा कर। चिड़ियाघर को तेरी बहुत जरूरत है। अबे तेरे बिना हम किसी काम के नहीं है। अबे तेरे जैसा नौकर तो पूरी दुनिया में मोमबत्ती लेके ढूंढो तब भी नहीं मिलेगा। नीचे आ जा बेटा, नीचे आ। बोलिए ना, कुछ तो बोलिए, बोलिए ना। तुम बहुत अच्छी हो कौमा, तुम मोर की तरह नाचती हो। अरे क्या बात कर रहा है तू? बेवकूफ कहीं का। गधा प्रसाद, बेटा नीचे आ जा, हम तेरे हाथ जोड़ते हैं, नीचे आ जा। नहीं आएंगे बाबूजी, हम नीचे आ